पॉपुलर यूट्यूबर्स अपने वीडियोस में ये साउंड इफेक्ट्स यूज करके एडिटिंग को और भी एंगेजिंग बनाते हैं। आज मैं आपको कुछ ऐसे अमेजिंग साउंड इफेक्ट्स देने वाला हूं जो आपकी वीडियोस को नेक्स्ट लेवल फील दे सकते हैं। वीडियो को एंड तक देखो क्योंकि लास्ट वाला साउंड इफेक्ट काफी यूजफुल है। अगर साउंड इफेक्ट्स चाहिए वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और कमेंट में SFX लिख दो। Bruh. Nope. Bruh. A few moments later. लागले गो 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 चलो मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था।